hope you all are doing well. So let's begin with chapter number 2 of English, and the name of the chapter is The Ugly Duckling. राइट, सो जल्दी से चैप्टर को पढ़ते हैं और देखते हैं कि इस चैप्टर में हमें क्या बताया गया है. सो इट वॉज लवली समर वेदर इन द कंट्री, कि कंट्री में बहुत ही ज्यादा गर्मी का मौसम था और एक लवली वेदर हुआ था, राइट. एंड द गोल्डन कॉर्न एंड द ग्रीन ओट्स एंड द hay sacks piled up in the meadows ब्यूटीफुल. जो भी क्रॉप्स हैं, जो ग्रेन्स हैं, वो सब अपने हाई पीक पर उग चुके थे एंड दे वर लुकिंग वेरी प्रिटी. वो एक साथ वहाँ ग्राउंड में दिखते थे. इन अ सनी स्पॉट stood a pleasant old farm house close by the deep river. अब वहीं पर धूप के एक सनी स्पॉट पे stood a pleasant old farm, की वहां पर एक छोटा सा पुराना फार्म था जो कि रिवर के बहुत ज्यादा पास था. In this snug retreat sat a duck on her nest waiting for her young brood to hatch. अब उसी के बाद इन अ स्नग रिट्रीट वहां पर एक डक जो है अपने नेस्ट में रहती थी और वेटिंग फॉर द यंग ब्रूड टू हैच. वो अपने अंडों में से बेबीज बाहर निकलने का इंतजार कर रही थी. At length, shell cracked and then another, and from each egg came a living creature that lifted its head, cried peep peep quack quack. उसी के बाद जब कोले देख रही थी, वो उन अंडों को देख रही थी, तभी उसने फील किया कि जो एग्स हैं उनमें क्रैक्स आने शुरू हुए हैं और उसी के बाद उन क्रैक्स के बाद अंदर से एक हेड आया, राइट. जो बेबीज हैं वो एग से बाहर आए, उन्होंने अपना हेड जो है वो एग से बाहर निकाला एंड दे स्टार्ट क्राइंग पीप पीप एंड क्वैक क्वैक, राइट. सेड द मदर एंड ऑल then they all quacked as well as they could, and they looked out about them on every side at the large green leaves. और उसी के बाद जो उनकी मम्मा थी उन्होंने बहुत प्यार से और उन दोनों डकलिंग्स ने बहुत ज़्यादा क्वैक क्वैक किया बिकॉज दे वर हैप्पी, राइट. और उसके बाद दे लुक्ड अबाउट देम ऑन एवरी साइड एट लार्ज ग्रीन लीव्स, और उन्होंने हर तरीके से अपने डकलिंग्स को. आफ्टर दैट हाउ लार्ज द वर्ल्ड इज, सेड द यंग डक्स व्हेन दे फाउंड हाउ मच मोर रूम they now had then while they were inside eggshell. अब उसी के बाद how large the world is, said the young ducks. अब जो young ducks थी उन्होंने बोला कि ये वर्ल्ड जो है वो कितना बड़ा है. When they found how much more room they now had then while they were inside the eggshell. जब तक वो eggshell में थे उन्होंने रियलाइज भी नहीं किया था कि वर्ल्ड जो है वो इतना बड़ा हो सकता है और उनको रहने के लिए इतना बड़ा एक रूम जो है वो भी मिल रहा है. Do you imagine this, the whole world? Asked the mother. Wait till you have seen the garden. अब उनकी जो मदर है वो उनसे पूछती है कि क्या तुम्हें ये कमरा पूरी दुनिया दिखाई दे रहा है. नहीं, ऐसा नहीं है. जब तक वेट करो जब तक कि तुम गार्डन को नहीं देख सकते. Are you all out? She continued, rising. No, I declare, the largest egg lies there still. अब उसके जो मम्मा थे उन्होंने बोला कि क्या तुम सब बाहर आ चुके हो, और वो आगे चलने लगी. पर उसी के बाद No, I declare, the largest egg lies there still. उसी के बाद उनका जो एक डकलिंग था उसने बोला कि नहीं, अभी जो लार्जेस्ट एग है वो ऐसे ही अपनी जगह पर रखा हुआ है. I think I will sit on it a little while longer, said the duck, as I have sat so long already, a few days will be nothing, right? अब उन्होंने कहा कि शायद मुझे इसके ऊपर और थोड़ी देर बैठना पड़ेगा. डक ने ऐसा बोला क्योंकि मैं बहुत सारे दिनों से बैठ रही हूँ और थोड़े दिन और बैठ जाऊंगी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, राइट. एट द लास्ट द लार्ज एग ब्रोक एंड द यंग वन क्रेप्ट फॉर क्राइंग पिक्की. अब उसी के बाद जैसे ही वो जो लार्ज एग था वो टूटा, उसमें से जो यंग वन आया, इट स्टार्टेड क्राइंग पीप पीप. इट वॉज वेरी लार्ज एंड अती, कि वो बहुत ज्यादा बड़ा था और बहुत ही ज्यादा भद्दा भी था, गंदा था, राइट. The duck stared at it and exclaimed, "It is a very large and not at all like the others." अब जो डक थी उसने उसे देखा बहुत ध्यान से और शॉक्ड उन्होंने एक्सक्लेम किया कि ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और दूसरों की तरह बिल्कुल नहीं है, राइट. On the next day the weather was delightful and the sun shone brightly, so the mother quacked her took her young brood down to the water and jumped in with a splash.
अगले दिन जैसे ही वेदर जो है मौसम जो है वो अच्छा हुआ, सूरज आसानी से चमकने लगा, बहुत ब्राइटली चमकने लगा। तो मदर डक जो थी वो अपने सभी बच्चों को लेकर पानी में तैरने के लिए गई और वो वहां पर जाकर पानी में कूद गई। क्वैक क्वैक क्राइड शी एंड वन आफ्टर अनदर द लिटिल डकलिंग्स जम्प्ड और उसी के पीछे पीछे भी उनके सारे जो डकलिंग्स थे वो भी कूद गए। The water closed over their heads, but they came up again in an instant and swam about quite prettily with their legs paddling under them as easily as possible. And the ugly duckling was also in the water swimming with them. उसी के बाद वो सभी जैसे ही पानी में कूदे तो पानी जो है वो उनके सिर तक आ गया था, बट आफ्टर दैट दे ऑल अरोज अप, वो दोबारा बाहर आए और उन्होंने अपने पैरों को पैडल करना शुरू किया और वो सभी बहुत अच्छे से स्विमिंग करनी उन्होंने स्टार्ट। द अदर डकलिंग्स वर ग्रेटफुल बट द पुअर डकलिंग हु हैड crept out of his shell last of all and looked so ugly was bitten and first by made fun of not only by the ducks but by all the पोल्ट्री। अब उसी के बाद जो सबसे बड़ा डकलिंग था, जो कि उनमें से सबसे बाद में बाहर निकला था, वो बहुत ही ज्यादा भद्दा दिखता था। तो लोग यूजुअली उसे मारते थे, उसे धक्का दे देते थे, राइट। और वो खाली उसके जो डक फ्रेंड्स से, डक सिस्टर्स से, ब्रदर्स से वो भी नहीं करते थे, वो उसके साथ सारे पोल्ट्री ही करता था, सारा पोल्ट्री उसके साथ ऐसे ही बिहेव करता था। The poor little thing did not know where to go and was quite miserable because he was so ugly and laughed at by the farmyard. अब उसके बाद जो poor little thing थी, जो वो नन्ही सी जान थी, उसको बहुत ज़्यादा बुरा लगता था और उसे नहीं समझ आता था कि वो कहाँ तक जाए। And was quite miserable because he was so ugly, और उसे बहुत ज़्यादा बुरा भी लगता था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा भद्दा दिखता था और पूरा जो फार्म यार्ड था वो उसके ऊपर हंसता था, राइट। सो इट वेंट ऑन फ्रॉम डे टू डे टिल इट गॉट वर्स एंड वर्स। अब ये दिन पर दिन और ज्यादा बढ़ता जा रहा था, बढ़ता जा रहा था, राइट। The poor duckling was driven about by everyone, even his brothers and sisters were unkind to him and would say, "Ah, you ugly creature, I wish that cat would get you." And his mother and said she wished he had never been born. The ducks pecked him, the chickens beat him, and the girl who fed the poultry kicked him with her feet. So, जितने भी उसके साथ के उसके ब्रदर्स और सिस्टर्स थे वो उसके साथ अच्छे से पेश नहीं आते थे। वो लोग उसे कहते थे यू अगली क्रिएचर, कि मैं विश करता हूँ कि तुम्हें वो कैट जो है वो खा जाए। एंड हिज मदर ऑलवेज यूज्ड टू से कि काश तुम कभी पैदा ही नहीं हुए होते। और जो उनकी उन डक्स को जो वो जो डक्स थे वो उसे पैक करते थे, पैक यानी उसे चिढ़ाते थे। उसके बाद जो चिकन्स थे वो उसे मारते थे और जो गर्ल जो पोल्ट्री को खाना खिलाने आती थी अगली डकलिंग को अपने पैरों से मार देती थी या साइड कर देती थी, राइट। सो at last he ran away, frightening the little birds in the hedge as he flew over the palings। और उसके बाद वो लास्ट में वहां से भाग गया क्योंकि वो उन लिटिल बर्ड से डर गया था जो कि हेज पे थे। आफ्टर दैट दे आर अफ्रेड ऑफ मी बिकॉज आई एम अगली, ही से उसने अपने आप से कहा ये लोग मुझसे इसलिए डरते हैं क्योंकि मैं बहुत ज्यादा अगली। So he closed his eyes and flew still further until he came out on a large moor inhabited by wild ducks। अब उसके बाद उसने अपनी आंखें बंद करी और उसने उड़ना शुरू किया और वो बहुत दूर तक उड़ता हुआ चला गया। Until he came out on a large moor inhabited by wild ducks। और जब तक उसे वाइल्ड डक्स का एक दूसरा क्राउड, दूसरा एक झुंड जो है वो नहीं मिल गया, तब तक वो वहां से उड़ता रहा। He remained the whole night feeling very tired and sorrowful। और वो वहां उसने अपनी रात काटी क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा थका हुआ था और बहुत ही ज्यादा दुखी भी था, राइट। In the morning, when the wild ducks rose in the air, they started at their new comrade। अब उसके बाद feeling tired and sorrowful in the morning, और जब वो ducks जो है वो उड़ रहे थे हवा में, तो वो उनकी तरफ देख रहा था, right? What sort of a duck you are? They all said coming round him। अब उन ducks ने उसके पास आकर कहा कि तुम कौन से किस्म के duck? He bowed them and was polite as he could be, but he did not reply to the question। You are exceedingly ugly, said the wild ducks। अब जो वो डक्स बाकी डक्स उसके आसपास आए थे,
उसने उन सबसे पोलाइट रहने की कोशिश करी, उसने ऐसे ही अपनी गर्दन जो है झुकाकर रखी और उसने उनकी बातों का कोई भी जवाब नहीं दिया था, राइट? अब उसी के बाद उन सारी डक्स ने एक ही साथ बोला कि तुम बहुत ही ज़्यादा अगली हो, बहुत ही ज़्यादा भद्दे दिखते हो, राइट? Autumn came and the leaves in the forest turned orange and gold. Then winter approached, the winter fought them as they fell and whirled them in the cold air. अब उसी के बाद ऑटम सीजन आया, लीव्स जो है फॉरेस्ट की वो ऑरेंज और गोल्डन कलर की हो गई, राइट? और उसके बाद विंटर का मौसम आया और विंड कॉट देम एज दे फेल एंड whirled them in the cold air. उसी दौरान हवा जो थी वो चलने लगी, बहुत ही ज़्यादा ठंडी थी और उन्होंने उसे बीमार कर दिया था। The clouds heavy with hail and snowflakes hung low in the sky. One evening, just as the sun amid radiant clouds, there came a large flock of beautiful birds out of the bushes. अब जैसे ही रात हुई, सूरज जो है वो ढल चुका था, क्राउन सारे में छा चुके थे और उसी वक्त एक लार्ज फ्लॉक ऑफ ब्यूटीफुल बर्ड्स जो था वो बुशेस में से बाहर आया। द डकलिंग हैड नेवर सीन एनी लाइक दैट। डकलिंग ने उन बर्ड्स के जैसी कोई भी बर्ड नहीं देखी थी आज तक बिफोर। They were swans and they curved their graceful necks with their soft and plumage shone with dazzling whiteness. उसी के बाद उसे पता चला कि वो swans हैं। उन्होंने अपनी गर्दन जो है वो घुमाई। swans जो है they can curve their necks with their soft plumage shone with dazzling whiteness. उन्होंने अपने soft plumage और अपने soft whiteness, अपनी dazzling whiteness है वो दिखाई। They uttered a singular cry as they spread their glorious wings and flew away from the cold regions to the warmer countries across the sea. अब उसी के बाद उन्होंने एक आवाज लगाई और उसी के बाद उन्होंने अपने पंख फैलाए और वो उड़ गए ताकि वो कोल्ड रीजन्स में से एक वार्मर रीजन्स की तरफ जा सके, राइट? As they mounted higher and higher in the air, the ugly little duckling felt quite strange sensation as he watched them. जैसे नहीं वो और ऊपर और ऊंची उड़ने लगी हवा में, तो जो अगली डकलिंग था उसे बहुत अजीब सी सेंसेशन एक फील हुई और वो उन्हें लगातार देखने लगा। He whirled himself in the water like a wheel, stretched out his neck towards them and uttered a cry so strange that it frightened himself. अब उसने अपने आप को पानी में आगे की तरफ पुश किया, अपने पैरों को व्हील की तरह चलाया और अपने आप को पानी में पुश किया और उसके बाद उसने अपनी गर्दन जो है वो बाहर निकाली, आगे की तरफ स्ट्रेच की एंड अटर्ड अ क्राई और उसने एक आवाज़ निकाली और वो आवाज़ इतनी ज़्यादा अजीब थी कि वो खुद भी अपनी उस आवाज़ से डर चुका था। Could he ever forget those beautiful happy words? And when at last they were out of his sight, he dived under the water and rose again, almost beside himself with excitement. उसके बाद क्या वो अपने आप से सोच रहा था कि क्या वो कभी इन ब्यूटीफुल बर्ड्स को भूल पाएगा? When at last they were out of his sight, और जब वो उसकी आंखों के आगे से बिल्कुल गायब हो चुकी थी, वो पानी के अंदर गया, he dived into the water and rose again almost beside himself with एक्साइटमेंट है। वो फिर बाहर आया और उसकी जो एक्साइटमेंट का लेवल था वो बहुत ही ज्यादा अलग उस टाइम। हाँ, he knew not the names of these birds or where they had flown, but he felt towards them as he had never felt for any other bird in the world. उसी के बाद उसे उसके नाम, उन्हें उन बर्ड्स के नाम तो नहीं पता थे, राइट, जो कि उड़ चुकी थी। जैसे ही उसे लगा, उसे ऐसा फील हुआ, तो उसे ही नेवर फेल्ट, उसे जैसा उस टाइम फील हुआ था वैसी बर्ड उसने कभी भी वर्ल्ड में पहले नहीं देखी थी। He was not envious of these beautiful creatures but wished to be as lovely as they. कि वो उन ब्यूटीफुल क्रिएचर्स से जेलस नहीं था, पर उसकी विश थी कि वो भी उन्हीं की तरह ऐसे ही लवली और खुश जो है वो बना रहे। The poor little duckling endured the hard winter, but when it passed, he found himself lying one morning in moor against the rushes. अब जो पुअर डकलिंग था, बेचारा डकलिंग जो था, वो बहुत ही ज्यादा हार्ड विंटर को झेल रहा था, बट जैसे ही वो पास आउट हुआ, he found himself lying morning in a moor amongst the rushes. He felt the warm sun shining and heard the larks singing and saw that all around was beautiful spring. अब जैसे ही वो अगली सुबह उठा तो उसने देखा
क्योंकि सूरज जो है वो बहुत अच्छे से चमक रहा है, सारी बर्ड्स जो हैं वो एक अच्छा-सा गाना गा रहे हैं, देयर वाज़ अ लार्क सिंगिंग एंड सॉ दैट ऑल अराउंड वाज़ ब्यूटीफुल स्प्रिंग। और उसने अपनी गर्दन जब इधर-उधर घुमा के देखा तो उसने देखा कि आस-पास बहुत सारे लाइक स्प्रिंग का मौसम आ चुका है और बहुत ज़्यादा सुंदर जो है स्प्रिंग वो आ चुकी है। Right? Then the young bird felt that his wings were strong as he flapped them against his sides and rose high into the air. जो यंग बर्ड थी उसने he felt his wings, उसने अपने बर्ड्स जो है वो उसने अपने जो विंग्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगने लगे as he flapped them against his sides, और उसने उन्हें अपने साइड से ऐसे फैलाना शुरू किया and rose high into the air, और उसने हवा में उड़ना शुरू कर दिया. They bore him onwards until he found himself in a large garden before he well knew it had happened. अब उसी के बाद जैसे ही उसे ये सब पता चलता कि इतना सब कुछ हो चुका है, उसने अपने आसपास देखा और खुद को एक बड़े से गार्डन में पाया. The apple trees were full in blossom. Everything looked beautiful in the freshness of early spring. अब जो उसने जब इधर-उधर देखा तो एप्पल ट्रीज जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से उग चुके थे. दे वर फुल्ली ब्लॉसम्ड. एवरीथिंग लुक सो ब्यूटीफुल. सारी ही चीज़ें बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही थी स्प्रिंग के मौसम में. एंड फ्रेशनेस ऑफ अर्ली स्प्रिंग, और जो अर्ली स्प्रिंग की फ्रेशनेस थी वो उसे साफ-साफ वहाँ पर दिखाई दे रही. From a thicket close by came 3 beautiful swans, ruffling their feathers and swimming lightly over the smooth water. अब जैसे ही उसने देखा कि वहाँ पर बहुत सारी स्वीट और ब्यूटीफुल स्वान्स हैं और वो अपने फेदर्स को रसल करते हुए उसी की पानी में स्विम कर रही है. राइट? द डकलिंग रिमेम्बर्ड द लवली बर्ड्स एंड फेल्ट मोर स्ट्रेंजली अनहैप्पी देन एवर. और वैसे ही उसे रियलाइज हुआ कि वो जो बर्ड्स हैं वो वही लवली बर्ड्स हैं जिसे जिसे उन्होंने पहले देखा था, और वो इस बार उन्हें देखकर बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गया. राइट? ही वाज नॉट एट ऑल हैप्पी टू सी देम. I will fly to those royal birds, he exclaimed, and they will kill me because I am so ugly and dare to approach them, but it does not matter. Better be killed by them than pecked by the ducks, beaten by the hens, pushed about the maiden who feed the poultry, or starved with hunger in winter. अब उसने सोचा कि मैं उन रॉयल बर्ड्स के पास जाऊंगा और उनसे बोलूंगा कि वो मुझे मार दे. राइट? क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बदसूरत हूँ और मैंने उनसे फ्रेंडशिप करने की कोशिश की. पर अब ये मैटर नहीं करता कि वो लोग मुझे मारे, कि यही ज़्यादा बेटर होगा कि ये लोग मुझे मार दें, इससे ज़्यादा कि मैं डक्स जो हैं, मेरे जो खुद के भाई बहन हैं वो मुझे परेशान करें, जो हेन्स हैं वो मुझे मारे पीटे, जो मेडन है जो पोल्ट्री को फीड करती है वो मुझे मारे, या फिर मैं सर्दियों में भूख के कारण मर जाऊं. इससे ज़्यादा बेटर यही होगा कि मैं उनसे अप्रोच करूं कि वो लोग मुझे मार डालें. राइट? Then he flew to the water and swam towards the beautiful swans. The moment they spied the stranger, they rushed to meet him with outstretched wings. अब उसी के बाद जब उसने चाहा कि वो उन स्वान्स के पास जाके बात करे, तो उसी मोमेंट जो स्वान्स थी उन्होंने उसे स्ट्रेंजर को स्पाई किया, देखा, और दे ऑल रश टू मीट हिम विद आउटस्ट्रेच्ड विंग्स. और वो तीनों ही तीनों स्वान्स अपने विंग्स फैलाकर उससे मिलने के लिए चलते. Kill me, said the poor bird, and he bent his head down to the surface of water and awaited death. अब उसी के बाद उसने उन बर्ड्स के पास जाकर बोला कि मुझे मार दो, किल मी. एंड इसी के बाद उसने ये बोलने के बाद अपनी गर्दन जो है उसको नीचे शर्म से झुका दिया और वो अपनी डेथ का वेट करने लगा. बट वॉट डिड ही सी इन द क्लियर स्किन बिलो. पर उसने नीचे जब वो पानी में देख रहा था तो उसने क्या देखा? राइट? His own image, no longer a dark grey bird, ugly and disagreeable to look at, but a graceful and beautiful swan. अब उसने रियलाइज किया कि उसने अपनी खुद की इमेज पानी में देखी है, जो कि अब बिल्कुल भी डार्क नहीं है, ग्रे कलर का कोई बर्ड नहीं है, वो अगली नहीं है, और वो अपनी लुक पर विश्वास ही नहीं कर पा रहा था कि वो भी अब एक ब्यूटीफुल और ग्रेसफुल स्वान जो है वो बन चुका है. To be born in a duck's nest in a farmyard is not is of no consequence to a bird if it is hatched from a swan's egg. अब उसी के बाद उसे रियलाइज हुआ कि वो गलती से उस डक के पोल्ट्री फार्म में उसके एग्स के साथ मिक्स हो गया था और इसीलिए उसे वहां पर अपना बर्थ जो है वो लेना पड़ा.
right? He now felt glad at having suffered sorrow and trouble because it enabled him to enjoy so much better all the pleasure and happiness around him. For the great swans swam round the new corner and stroked his neck with their beaks as a welcome. उसी के बाद उसे बहुत ज़्यादा अच्छा फील हुआ और वो खुश हुआ कि उसने पहले इतना ज़्यादा दुख झेला ताकि वो अब अपनी खुशी को अच्छे से एंजॉय कर सके, राइट? अब जैसे ही वो खुश हुआ तो सारी ही जगह एक प्लेजर, एक हैप्पीनेस का माहौल बन गया। जो ग्रेट स्वान्स थी वो कॉर्नर पर खड़े हो गए और उन्होंने अपनी नेक को ट्विस्ट किया ताकि वो लोग उस न्यू स्वान का अपने ग्रुप में स्वागत कर सके। Into the garden presently came some little children and threw bread and cake into the water. At that time only some little children came to the lake and they threw some bread and cake into the water for the ducklings to eat. See, cried the youngest, there is a new one, and the rest were delighted and ran to their father and mother, dancing and clapping their hands and shouting joyously, there's another swarm came, a new one has arrived. अब जैसे ही उन सभी बच्चों ने वहाँ पे बर्ड्स को देखा, तो जो उनमें सबसे छोटा बच्चा था, उसने वहाँ जाकर बोला कि वहाँ पर एक न्यू डकलिंग जो है वो आया है और वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया इस चीज़ से। और जितने भी दूसरे बच्चे थे सुनकर उसकी बात, वो सब अपने मदर और फादर के पास गए डांस करते हुए, क्लैप करते हुए, और उन्होंने प्यार से दे शाउटेड जॉयसली कि वहाँ पर एक अनदर स्वान जो है वो आ चुका है ग्रुप में। Then they threw more bread and cake into the water and said, the new one is the most beautiful of all. He is young and pretty, and the old swans bowed their heads before him. इसी के बाद जो पेरेंट्स थे उन्होंने पानी में और ज़्यादा ब्रेड और केक जो है वो डाला फॉर द बर्ड्स टू ईट। द न्यू वन इज़ मोस्ट ब्यूटिफुल ऑफ ऑल, के उन पेरेंट्स ने बोला कि इनमें जो सबसे न्यू वाला है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, सबसे सुंदर है, यंग है और प्रिटी है। और जितने भी सभी ओल्ड स्वान्स थे उन्होंने उसकी रिस्पेक्ट करने के लिए अपने हेड्स को बो किया, राइट? Then he felt quite ashamed and hid his head under the wing, for he did not know what to do. He was so happy and yet not at all proud. उसी के बाद उसको शर्म आने लगी इन सब की बातें सुनकर, और उसने अपने पंख खोले और अपने हेड को उन पंख के अंदर छुपा लिया, बिकॉज ही वॉज फीलिंग वेरी शाय। अब उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। ही वॉज सो हैप्पी, वो बहुत ज़्यादा खुश था, बट उसके अंदर घमंड बिल्कुल भी नहीं था। ही वॉज द मोस्ट ब्यूटिफुल ऑफ ऑल द बर्ड्स, वो उन बर्ड्स में सबसे ज़्यादा सुंदर था। Then he rustled his feather, curved his slender neck and cried joyfully. उसने अपना he rustled his feather, उसने अपना feathers जो थे वो rustle किए, curved his slender neck, उसने अपना neck को curve किया, and cried joyfully from the depths of his heart, I never dreamt of such happiness while this I was an ugly duckling, कि मैंने अपनी लाइफ को इतना सुंदर कभी भी नहीं इमेजिन किया था जब मैं एक छोटा सा अगली डकलिंग हुआ करता था, राइट? So this was the chapter. I hope you all learned something from this. So thank you so much and have a great day ahead.